नमस्कार दोस्तों, सभी दर्शकों का हमारे YouTube चैनल कुमार रिपेयरिंग हाउस में स्वागत है। दोस्तों आज हमारे पास एक 21 इंच का CRT टीवी आई है और इस टीवी में दोस्तों क्या फॉल्ट है, चलिए हम चेक करके आप सबको दिखाते हैं। तो सबसे पहले चलिए हम और लगा करके आप सबको हम दिखाते हैं। तो हम टीवी पर पावर लगा चुके हैं और टीवी पर देख सकते हैं कोई भी पावर लाइट अभी हमारी नहीं जल रही है। केवल इसमें जो है दोस्तों साउंड सुनाई दे रही है, टिक टिक की आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों इस रीजन में क्या फॉल्ट हो सकती है, चलिए हम इसे ओपन करते हैं और आप सबको फुल्ली इसके बारे में डिटेल्स में बात करते हैं। दोस्तों क्या फॉल्ट हो सकती है और किस तरह से रिपेयर की जा सकती है। तो इससे पहले छोटी सी निवेदन, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और अगर हमारी वीडियो से आपको कुछ भी सीख मिले तो ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए हम सबसे पहले इसे ओपन करते हैं और देखते हैं दोस्तों क्या फॉल्ट है। तो देख सकते हैं सर्किट बोर्ड को हम खोल के रेडी कर चुके हैं और ये जो BPL का टीवी आप देख रहे हैं इसमें हमारी लोकल चाइना का किट लगी हुई है। तो चलिए इसकी भी हम रिपेयरिंग करना सीखेंगे दोस्तों। तो चलिए सबसे पहले हम इसकी सभी सप्लाई को चेक करके आप सबको हम दिखाने की कोशिश करते हैं। तो फिर से हम दोबारा जो है टीवी पर हम पावर लगाएंगे और पावर लगाने के बाद आप सबको हम दिखाएंगे चेक करके। तो टीवी पर हम पावर दे चुके हैं और अभी भी देख सकते हैं दोस्तों टिक टिक की आवाज़ इस पर भी अभी भी आ रही है। और यहाँ 110 वोल्ट की जो सप्लाई है दोस्तों देख सकते हैं, एक हाफ वोल्ट 1 वोल्ट जैसा आ रही है और बंद हो जा रही है, आ रही है और बंद हो जा रही है। ठीक है, तो इसे कैसे ठीक किया जाए चलिए। तो दोस्तों सबसे पहले अगर इस तरह की फॉल्ट आ जाती है दोस्तों लोकल PCB में, तो हमें सबसे पहले क्या चेक करना है। तो दोस्तों सबसे पहले हमें आउटपुट ट्रांजिस्टर जो है उसे भी चेक करके देख लेना है। अगर आउटपुट और कंटिन्यूटी पर मल्टीमीटर को सेट करने के बाद हम यहाँ आउटपुट ट्रांजिस्टर को सबसे पहले हम चेक करेंगे। तो अगर यहाँ दोनों तरफ से हमारी शॉर्टिंग आ रही है तो दोस्तों ये ट्रांजिस्टर भी ख़राब हो सकती है। ठीक है, तो यहाँ जब हमारी ट्रांजिस्टर हमारी दोनों तरफ से शॉर्टिंग आ रही है तो इस ट्रांजिस्टर को भी हम ओपन करके देख सकते हैं। या तो दोस्तों यहाँ से जो 110 वोल्ट की सप्लाई हमारी आउट निकलती है, यहाँ से एक रजिस्टर को भी हम ओपन करके 110 की सप्लाई को चेक करके देख सकते हैं। चलिए सबसे पहले हम 110 वोल्ट की जो सप्लाई पर रजिस्टर लगी हुई है इस रजिस्टर को ही हम ओपन करके एक बार हम चेक करके देखते हैं कि सप्लाई हमारी जो है दोस्तों बीच में आ रही है या नहीं। तो चलिए हम रजिस्टर को हम ओपन कर चुके हैं। अब चलिए हम फिर से दोबारा पावर देते हैं और देखते हैं चेक करके 110 वोल्ट की सप्लाई हमारी अभी बनी है या नहीं बनी है दोस्तों, उसे चेक कर लेना है। तो हम पावर दे चुके हैं टीवी पर और एक प्रोब ग्राउंड कर देंगे और यहाँ एक प्रोब को हम कंटिन्यूटी पर हम चेक करके देखेंगे। सॉरी दोस्तों, हम इसकी वोल्टेज सप्लाई को चेक करके देखेंगे। तो हम सर्किट बोर्ड पर हम इस तरह से मल्टीमीटर को रखे हैं, एक प्रोब ग्राउंड और एक प्रोब 110 की सप्लाई में। देख सकते हैं 110 हमारी बिल्कुल आ चुकी है, यानी कि दोस्तों टीवी पर हमारी केवल आउटपुट ट्रांजिस्टर जो है दोस्तों यहाँ से ओपन हो चुका है। अब चलिए हम आउटपुट ट्रांजिस्टर को जो है दोस्तों बाहर निकालते हैं और उसकी जगह हम दूसरा आउटपुट ट्रांजिस्टर लगाने के बाद इस टीवी को हम चालू करके देखते हैं। चलिए तो यहाँ ट्रांजिस्टर हमारी निकल चुकी है और ये ट्रांजिस्टर की नंबर जो है दोस्तों देख सकते हैं MD 1803। ठीक है, देख सकते हैं डिस्प्ले पर आपको दिख रहा है। और इसकी दोस्तों ओपन करने के बाद भी इसकी हम टेस्टिंग करके दिखाते हैं आपको। कंटिन्यूटी पर हम सेट कर चुके हैं मल्टीमीटर को और एक प्रोब से दोनों प्रोब को देख सकते हैं कंटिन्यूटी हमारी शो हो रही है, यानी कि ये फुल्ली शॉर्ट हो चुकी है। चलिए इसकी जगह हम दूसरा लगा करके टीवी को स्टार्ट करके देखते हैं। तो हमें मिल चुका है 1803 नंबर का, देख सकते हैं 1803। और चलिए हम यहाँ सर्किट बोर्ड पर हम इसे डालते हैं और इसकी सोल्डरिंग करने के बाद हम पावर दे करके आप सबको दिखाते हैं। केवल आउटपुट ट्रांजिस्टर जो है दोस्तों इसकी वीक थी, जिसकी वजह से फॉल्ट थी या कोई और भी दिक्कत है इस टीवी में। तो सबसे पहले हम इसे लगा लेते हैं दोस्तों।
तो यहाँ से हम सोल्डरिंग कर चुके हैं। अब चलिए हम जिसे इसकी पावर सप्लाई हमारी जो आउटपुट ट्रांजिस्टर उड़ी थी उसे हम चेंज कर चुके हैं। अब चलिए हम इसकी टेस्टिंग करते हैं। तो दोस्तों जो रजिस्टर को हम ओपन किए हैं इसे भी हमें कनेक्ट कर लेते हैं और फिर से हम दोबारा इसकी पावर देते हैं। तो रजिस्टर जो हम ओपन किए थे दोस्तों, इस जगह हम इस रजिस्टर को कनेक्ट कर चुके हैं। अब चलिए हम दोबारा पावर लगा करके देखते हैं। तो टीवी पर हम पावर दे चुके हैं। अब चलिए हम इसकी टेस्टिंग करते हैं 110 वोल्ट हमारी प्रॉपर तरीके से आ रही है या नहीं। तो देख सकते हैं 110 वोल्ट हमारी बन रही है। यहाँ 180 भी चेक कर लेते हैं हम। तो यहाँ 180 भी आ रही है, देख सकते हैं दोस्तों। तो टीवी हमारी चालू हो चुकी है। अब चलिए स्क्रीन पर हम जाके देखते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों स्क्रीन पर हमारी केवल हॉरिजॉन्टल लाइन आई है, एक छोटा सा लाइन हॉरिजॉन्टल लाइन। तो इसमें क्या फॉल्ट हो सकती है, चलिए हम चेक करके देखते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों अगर हॉरिजॉन्टल लाइन आ रही है तो हम सबसे पहले यहाँ जो योक कॉइल है, इस योक कॉइल को हम सबसे पहले चेक करेंगे। योक कॉइल से भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो हम कंटिन्यूटी पर हम मल्टीमीटर को रख देंगे यहाँ से और दोनों प्रोब को हम इस तरह से चेक करेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं कंटिन्यूटी आ रही है और इस पर हम देखेंगे तो इस पर देख सकते हैं दोस्तों कंटिन्यूटी नहीं आ रही है। यहाँ से हमारी कंटिन्यूटी नहीं आ रही है, कुछ भी शो नहीं हो रही है, यानी कि यहाँ से हमारी वायर कटी होगी। चलिए हम देखते हैं चेक करके दोस्तों किस जगह कटी है। तो यहाँ देख सकते हैं तार जो हमारी है कटी हुई है आपस में, यानी कि ये तार हमारी यहाँ से जुड़ेगी। इसे हम इस तरह से जोड़ लेंगे और यहाँ से जो है यहाँ इसे कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, ये कनेक्ट हो चुका है। और सेम दूसरे प्रोब पर भी इसी तरह से हम कनेक्ट कर देंगे और यहाँ हम सोल्डरिंग कर देंगे अच्छी तरह से। ठीक है, सोल्डरिंग हो चुकी है। अब चलिए सेम दूसरे प्रोब पर भी उसी तरह से हमें जोड़ देना है तार को। यहाँ से एक प्रोब को जोड़ेंगे हम और यहाँ दूसरी और छोर पर हम इसे कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, यह हो चुका है। ठीक है, अब यहाँ सेम उसी तरह हम यहाँ भी सोल्ड कर देंगे। ठीक है, सोल्डिंग हो चुका है। अब चलिए फिर से हम मल्टीमीटर के द्वारा इसे चेक कर लेंगे कंटिन्यूटी आ रही है या नहीं। तो देख सकते हैं कंटिन्यूटी हमारी शो हो रही है, आगे नहीं आ रही थी। अब चलिए फिर से दोबारा हम पावर देते हैं टीवी पर और देखते हैं क्या दिक्कत आती है अभी। तो चलिए टीवी पर हम पावर दे चुके हैं और टीवी हमारी जो है दोस्तों आवाज़ भी कर रही है। अब चलिए स्क्रीन पर हम जाके देखते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों स्क्रीन पर अच्छा खासा लाइटिंग फुल्ली तरह से ठीक हो चुका है। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आप सबको अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को भी एक लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों वीडियो बनाने में मुझे बहुत सारी मेहनत लगती है, तब जाके वीडियो आप सबके समक्ष पहुंचती है। तो दोस्तों एक लाइक तो बनता है, एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ऐसे ही प्यार भरा सपोर्ट बनाए रखना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे टॉपिक लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।